हेलो फ्रेंड्स, एक नई वीडियो लेके आ गए हैं। आप कभी भी काम करोगे, वाई ब्रांच से काम करोगे तो ब्लॉकेज का चांस नहीं होता कभी भी। देखो यहाँ पे मैंने 110 mm का वाई ब्रांच लगाया, उसके बाद 45 डिग्री लगाया। आगे आगे पी ट्रैप है, इस फ्लोर पे पानी ड्रेन करने के लिए इधर डिवाइडर लगा पड़ा, फिर और ये वालिंग साइड पर पॉइंट है। तो कभी भी आप वाई ब्रांच से काम करोगे तो ब्लॉकेज का चांस नहीं होगा।